बस दे दो, ये आ जाएगा। जरूर करिए, आप ठीक हो जाएंगे। ठीक है, कोई बात नहीं। भाई साहब आप कहाँ से? मैं यूपी से, मऊ डिस्ट्रिक्ट। यूपी से। ड्यूटी कहाँ पर है आपकी? ड्यूटी मेरी आंध्र प्रदेश में। ठीक है, तो जैसे आंध्र प्रदेश से आप ट्रीटमेंट लिया हमारे पास आके, जब आप आए थे आपको क्या क्या प्रॉब्लम थी? मेरे को सर में बहुत दर्द था, झंझनाहट थी, आँख को खींचता था, नाक को खींचती थी ऐसे। हाँ। और कमर में पैर सुन्न हो जाता था, कमर में पेन बहुत कमर में पेन था, नींद सही से नहीं जैसे आता कमर में और ये पैर में, घुटनों में भी था। जी जी। तो ये बताइए, जैसे आप बड़ी टेंशन में बताते हैं, बड़ी टेंशन जी, की जिंदगी बहुत- है, ये बीमारी आ जाती है। और डिप्रेशन में मतलब हाँ, डिप्रेशन में आ जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे हम डिप्रेशन में चले गए। बड़ा गुस्सा आता है और बड़ा चिड़चिड़ापन आता चिड़चिड़ापन है। होता अच्छा ये बताइए, जैसे हमने ट्रीटमेंट दिया, क्या दिमाग आपका कुछ फ्रेश हुआ है? पहले से फ्रेश है, बहुत फ्रेश है। पहले से बहुत फ्रेश है। अब उठने बैठने में कोई तकलीफ तो नहीं हो रही? नहीं, अभी तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है, फिर भी पहले से मतलब 50% तक मेरे को राहत है। ये सर बस एक पैर में थोड़ा सा हल्का सा मैंने जो नस दिखाई, बस एक नस थोड़ी सी ये कूल्हे पे हल्की सी प्रॉब्लम करेगी, हल्की सी। तो ये 50% नहीं, ये मेरे हिसाब से कम आपको, मेरे हिसाब से 70% आराम है आपको, मेरे अपने हिसाब से बता रहा हूं। नहीं, तो है, मैं आराम देता है, हूं। आराम है सर। हाँ, 70% आराम है। तो मतलब क्या नाम है, आप ये लगा लिए कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, जी, बिल्कुल फर्स्ट क्लास विश्वास, होंगे। मुझे हाँ, भरोसा है। देखिए हमने कोई नीचे बैठने की मना करा है? नहीं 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 सर, कूदने की आपको मना करा है? नहीं और क्या नाम है, तुम्हारे नबने की मना किया है? नहीं सर। किसी भी तरीके से मना नहीं कर रहा फौजी साहब। आप कूदें, भागें, दौड़ें, कुछ भी करें, अगर कोई भी तकलीफ आपको आती है उसके लिए हम हैं। ठीक है, आप उसमें परेशान ना हो, बिल्कुल टेंशन ना लें और अपने देश की बढ़िया तरीके से रक्षा करें। हाँ, और बिल्कुल टेंशन फ्री रहें। ठीक है, ये इलाज चाहिए और क्या चाहिए? और हम तो वो इलाज दे रहे हैं जिसका कोई इलाज ही नहीं है दुनिया हमने सर हर जगह दिखा लिया था, बहुत दूर दूर दिल्ली तक दिखाया। जी जी। और कोई मतलब पंजाब, हर जगह गया, हर राज्य में दिखाया, लेकिन मुझे रिलीफ कोई आराम नहीं मिला। आराम नहीं मिला। दवा खाने के बाद और लीवर डिस्टर्ब होना और दर्द बढ़ते रहता था, कोई रिलीफ नहीं मिलता था। थोड़ी देर के लिए दर्द आराम होता था, लेकिन अभी हर दवा बंद कर दिया हूँ, अभी रिलीफ है, आराम। अच्छा, हर दवा आपने बंद कर दिया हूँ? चलो बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। जैसे अपने फौज के या अपने जो भी विभाग, पुलिस विभाग में आते हैं आप सब, तो उन्हें आप क्या मैसेज देंगे? उन्हें यही चाहेंगे कि सर एक बार ज़रूर आके दिखाएं, यहाँ आकर के दिखाएं और ज़रूर वो ठीक होंगे। मुझे विश्वास है कि यहाँ से ज़रूर आराम मिलेगा उन्हें। अच्छा थोड़ा सा ये बताएं, जितना हम पेमेंट मांगते हैं बीमारी के हिसाब से, कोई ऐसा ज़्यादा पेमेंट नहीं बीमारी के हिसाब से? नहीं, हमें जो लोग पहले डरते हैं कि पैसा हमारा चला जाएगा, हम ठीक ना हो पाएंगे, कि हमने 1 लाख खर्च कर लिया, हमने 2 लाख खर्च कर लिया, हमने 10 लाख खर्च कर लिए, तो उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब पैसा तो इसमें हमने भी बहुत बर्बाद किया, जहाँ भी गया बहुत बर्बाद हुआ, ऐसी बात नहीं है, लेकिन कोई ज़्यादा नहीं है। एक बार आकर के दिखाएं। आप तो खुद इतना बढ़िया आदमी है कि आप अगर एक एक पार्ट वाइज देना चाहें, उसमें तोड़ तोड़ करके देना चाहें तो भी आप ले लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो 1-2 दिन का टाइम भी दे देते हैं? बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, आप खुश रहें और अपने देश की रक्षा करते रहें, ऐसे ही हंसते रहें, कोई प्रॉब्लम है हमें, हम इतनी बड़ी बात कर देते हैं और क्या करें। ओके ओके, थैंक यू सर।